हेलो दोस्तों, नमस्कार। यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे जो लोग नींद में खर्राटे मारते हैं उसको बंद करने के उपाय, और सर्दी जुकाम बाल झड़ना भी ठीक करने के लिए कई उपाय बताएंगे जो इस प्रकार है। इससे पहले यदि हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला हर नोटिफिकेशन पहले आप तक पहुँचे। दोस्तों, बच्चों की नाक अगर बहुत बहती है तो बार बार सर्दी जुकाम होता है, नाक बहुत बहती हो, सर्दी जुकाम हो तो गाय का घी एक एक बूंद नाक में डाल दो। सर्दी जुकाम ऐसे गायब होगा जैसे गधे के सिर से सींग। अगर नींद नहीं आती या अच्छी नींद लेनी है, गहरी नींद लेनी है, गाय का घी एक एक बूंद नाक में डालकर सो जाओ, बहुत गहरी नींद आएगी। आपको खर्राटे बंद करने हैं तो जिनको भी खर्राटे आते हैं रात में तो गाय का घी एक एक बूंद नाक में डाल लो। 3 दिन बाद चौथे दिन से खर्राटे आने बंद हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आपके बाल झड़ते हैं तो गाय का दूध लें, उसकी दही बनाओ, उस दही को 5 से 6 दिन तांबे के बर्तन में रहने दो। दही का रंग हरा हरा हो जाएगा, फिर उस दही को बालों में लगाओ। फिर 1 घंटे बाद सिकाकाई से बाल धो लो। हफ्ते में ऐसा 4 बार करें और बाल टूटना एक ही हफ्ते में बंद हो जाएंगे। भविष्य में बाल ना टूटेंगे, अच्छे रहेंगे, तंदुरुस्त रहेंगे। तो महीने में 1 बार या फिर 2 बार गाय के मूत्र से बाल धो लें। बहुत अच्छा नेचुरल कंडीशनर है। तो जैसे कंडीशनर यूज करते हैं वैसे ही गौमूत्र का इस्तेमाल करें। गाय के मूत्र में थोड़ा पी मिला लें और जैसे कंडीशनर यूज करते हैं वैसे ही इस्तेमाल करें। अगर बच्चों की पसलियां बहुत ही तकलीफ में हो, जैसे कि कई बार पसलियों में बलगम जम गया, तो 1 ही चम्मच गौमूत्र पिला दें। 1 ही दिन में बलगम बाहर आ जाए। बड़ों को अगर पीना है तो आधे कप तक पी सकते हैं। इसके बाद जितने भी किडनी या मूत्र संबंधित रोग है, इनमें सबसे अच्छी दवा है गौमूत्र। जैसे अगर पेशाब थोड़ा थोड़ा आता है तो गौमूत्र पीना शुरू करो, खुल के आएगा पेशाब। पेशाब में जलन होती है, पेशाब पीना शुरू करें, जलन बंद हो जाएगी। पेशाब अगर लाल रंग का आता है तो गौमूत्र पीना शुरू करो, नॉर्मल कलर आएगा। मूत्र के लगभग 22-23 रोग इस अकेले गौमूत्र से ठीक होता है। यदि आपको कब्जियत बहुत है, पेट साफ नहीं हो रहा है, 3 दिन आधा आधा कप गौमूत्र पी लो। चौथे दिन से पेट एकदम साफ हो जाएगा। फिर यदि आपके शरीर में कई रोग हैं, वात पित्त और कफ के पित्त के रोगी विशेष दया रखें कि जब वे गौमूत्र लें तो गौ का घी ज़्यादा उपयोग करें। पेट में गैस बन रही है या एसिडिटी बन रही है या रोग पित्त के रोग हैं, यदि इसे ठीक करने के लिए गौमूत्र का उपयोग कर रहे हैं तो घी ज़्यादा खाएं। यदि आपके शरीर में जितने भी सफ़ेद
दाद या धब्बे हैं, सब चले जाएंगे। आँखों के नीचे डार्क सर्किल है, रोज़ सुबह आँखों के नीचे लगा लें, डार्क सर्किल चले जाएंगे। खाज खुजली या दाद हो गए हैं तो थोड़ी मालिश करिए, तुरंत चला जाएगा। आँख का कोई भी रोग सभी कफ के रोग हैं, जैसे मोतियाबिंद, ग्लूकोमा और रेटिनल डिटैचमेंट, जिसका तो दुनिया में कोई भी इलाज है ही नहीं, ऑपरेशन भी नहीं है। उसका हो भी तो सफल नहीं है। अगर अमेरिका भी चले जाएं इलाज के लिए तो डॉक्टर भी कहेंगे ऑपरेशन तो कर देंगे, लेकिन विजन आन की कोई गारंटी नहीं है। और आँखों का लाल होना, आँखों से पानी आना, आँखों में जलन होना, तो ऐसी छोटी से लेकर बड़ी बीमारियों, ये सभी गौमूत्र से ही ठीक होती है। और कंट्रोल नहीं, क्योर होती है, जड़ से खत्म होती है। बस करना इतना है कि देसी गाय का मूत्र कपड़े से छानकर एक एक बूंद आँख में डालनी है। 1.25 महीने में चश्मे का नंबर बदल जाएगा और 3 महीने में चश्मा उतर जाएगा। ग्लूकोमा 4 महीने में बिल्कुल ठीक होता है। कैटरेक्ट अगर ठीक करना हो तो 6 महीने में ठीक हो जाएगा और रेटिनल डिटैचमेंट अगर ठीक करना हो तो 1 साल से 1.5 साल तक लगता है। लेकिन लगातार डालते रहिए, एक एक बूंद गौमूत्र डालते रहिए। बच्चों के अगर कान बह रहे हैं, कान से अगर मवाद निकल रहा है तो 2 या 3 दिन एक एक बूंद सुबह शाम डाल दीजिए, मवाद निकलना बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, आपने देखा गाय के घी और गौमूत्र से कितना फ़ायदा हो रहा है। धन्यवाद दोस्तों, यह वीडियो देखने के लिए। फिर मिलते हैं अगले नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।